क्या हाल दोस्तों। तो आज हम अनबॉक्स करेंगे ये जो पार्सल आया है हमको। अभी मैंने मंगाया था एक्चुअली बीडी कीबोर्ड अकाई का 25 कीज़ का है ये। तो ये मैंने बजाओ से मंगाया था, आप देख सकते हैं बजाओ से मैंने इसको मंगाया था और ये डिलीवर हो चुका है। तो अभी इसको अनबॉक्स करते हैं, देखते हैं कि क्या है इसमें, कैसा है सारा मामला। इसको मैं खींच ही दे रहा हूँ। हाँ, ऐसा यहाँ से निकलेगा। मतलब पैकिंग वगैरह बड़ी सख्त है। ओके ओके ओके, अच्छा ऐसा कुछ है, बढ़िया सा छोटा सा, मतलब इतना पोर्टेबल है, एक हाथ जितना, इतना सा है, काफ़ी कॉम्पैक्ट, सही नाइस। तो लेट्स सी कैसा मटेरियल है वो भी देख लेता है, ताकि आपको आइडिया आ जाए अगर आप खरीदना चाह रहे हो तो। क्योंकि ये लेने का और एक रीज़न ये भी था कि ये जो है ना, इसके बहुत सारे आपको ट्यूटोरियल्स मिल जाएंगे, मतलब बहुत सारे रिसोर्सेस है। अगर आप बिगिनर हो, जैसे कि मैं अभी स्टार्ट ही कर रहा हूँ, एक्चुअली मैं गिटारिस्ट हूँ बट म्यूज़िक प्रोडक्शन अभी मैं स्टार्ट कर रहा हूँ, सो इट्स क्वाइट न्यू फॉर मी। तो मैंने काफ़ी रिसर्च करने के बाद आई थॉट ऑफ बाइंग अ बिगिनर लेवल मेरी। तो दिस इज़ अ नाइस वन, आई एम इम्प्रेस्ड। लाइक आई वाज initially reluctant of buying this, but then I'm quite impressed. Like it's nice. All the keys are also nice. Let's see. I'm opening this. Keys are a bit glossy, but थोड़ा सा I'm feeling but it's quite good. Like the build quality is also okay and it's quite portable. तो आप कहीं भी इसको लेके जा सकते हो ना, कुछ भी, मतलब बैग में डाल दो। अगर अभी मैं सोच रहा हूँ कि मूव करूँ कहीं बाहर, so then I can just put it in my bag and then move out anywhere. तो काफ़ी पोर्टेबल है ये, तो उस हिसाब से अच्छा है। I'm quite happy buying this, yeah. Yeah guys, so this was it. अगर आपको कोई क्वेश्चन है तो आप पूछ सकते हो मुझे इस प्रोडक्ट को लेके, so I would feel free to ask the questions. Yeah, thank you so much.